मोदी जी ट्रैवल करने वाली प्लेन दिखता नॉर्मल है, लेकिन इतना पावरफुल है कि हवा में ही मिसाइल को डिटेक्ट करता है और उसे डिस्ट्रॉय भी करता है। लग्जरी फैसिलिटी तो इतनी है कि मोदी जी रेस्ट करने के लिए सुपर बेडरूम है, मीटिंग के लिए ऑफिस भी है, और बाई चांस तबीयत बिगड़ जाती है तो हॉस्पिटल की भी फैसिलिटी होती है की कीमत 4000 करोड़ रुपए है, और इसे बोइंग 777 ये कंपनी बनाती है। इस प्लेन को नॉर्मल पायलट नहीं बल्कि इंडियन एयरफोर्स के ऑफिसर्स चलाते हैं, जो कि बहुत स्पेशल होते हैं। इनको यूएस में ट्रेनिंग दी जाती है। पूरी दुनिया में सिर्फ 2 ही कंपनी एयरप्लेन की मैन्युफैक्चरिंग करती है, एक है बोइंग और दूसरी एयरबस। ऐसे ही इंटरेस्टिंग जानकारी के लिए सब्सक्राइब कीजिए।